हाय गाइस, कैसे हो आप सब। आशा करता हूँ ठीक ही होंगे। तो इस गाड़ी का क्या फॉल्ट है वो देखिए। तो गाड़ी का जब भी चला रहा है तो देखिए अंदर से खट-खट आवाज़ आ रहा है। तो ये कहाँ से आ रहा है और इसका क्या फॉल्ट है वही इस वीडियो में आपको दिखेगा और इसको हम रिपेयर करके भी दिखाएंगे। तो देखिए जब भी चक्का को घुमा रहे हैं एक्सीलेटर दबा के तो अंदर से कितना घड़-घड़ा की आवाज़ आ रहा है। तो ये किस कारण हो रहा है वो इस वीडियो में आपको दिख जाएगा। तो वीडियो को पूरा देखिए। तो उस तरफ दिखा किस तरह का आवाज़ आ रहा था। अब इस तरफ भी एक बार देख लेते हैं कि वो वाला आवाज़ है क्या। तो आप देख सकते हो इस तरफ आवाज़ है लेकिन ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा है और उस तरफ बहुत ज़्यादा है। तो इसमें तो हमको पक्का मालूम पड़ गया कि ये जो आवाज़ है ये कोई चक्का का जो बेयरिंग है उसका नहीं है, ये कोई पिनियम या तो मोटर के अंदर से आ रहा है, इस तरह का आवाज़ है। तो हम सबसे पहले मोटर को खोल के देखेंगे कि मोटर के अंदर से आ रहा है या पिनियम के अंदर से आ रहा है। उसके बाद हम फिर पिनियम को खोलेंगे। तो देखिए इस तरफ भी आवाज़ कितना आ रहा है। हालांकि उस तरफ थोड़ा ज़्यादा आवाज़ आ रहा था, इस तरफ भी आवाज़ आ रहा है लेकिन थोड़ा कम आ रहा है उससे। तो चलिए हम पहले नट को खोल लिया इसको, क्योंकि हमको इसको खोलना है सब। तो हमको इतना मालूम पड़ गया कि ये पिनियम का हो सकता है कि ज़्यादातर ये पिनियम के अंदर से ही, गियर बॉक्स के अंदर से ही ये आवाज़ आ रहा है। बाकी मोटर को खोल के भी एक बार चेक कर लेंगे हम बाहर चला के। तो हमको देखिए मोटर को पहले खोल लेना है और इसके बाद हम उस साइड का जो चारों नट है उसको भी खोल के देखेंगे अगर मोटर का फॉल्ट नहीं हुआ तो। देखिए यहाँ पे मोटर को घुमा रहे हैं तो आराम से मोटर घूम रहा है, मोटर में कोई दिक्कत है ही नहीं उस तरह का। तो मोटर का तो फॉल्ट नहीं है ये। तो ये पक्का मालूम पड़ गया कि ये प्रीमियम का ही फॉल्ट है, जो गियर बॉक्स के अंदर का कुछ फॉल्ट है। हो सकता है बेयरिंग वगैरह टूट गया होगा या तो प्रीमियम ख़राब हो गया होगा। तो चलिए इसको खोलने के बाद ही पता चलेगा। तो इसको हम चला के देख रहे हैं। देखिए इसमें कुछ भी फॉल्ट नहीं है, आप देख सकते हो। और इस तरफ एक बार चक्का को घुमा के भी आप लोगों को दिखाएंगे। देखिए इधर चक्का को घुमा रहा है तो वैसा ही आवाज़ आ रहा है देखिए। और चक्का बहुत टाइट है, हालांकि इसका मोटर को खोल लिए, अब भी चक्का फ्री हो जाना चाहिए, फिर भी चक्का को हाथ से उतना घुमा नहीं पा रहा है और एक अंदर से घड़घड़ाती आवाज़ आ रहा है देखिए। तो ये आवाज़ किस कारण आ रहा है वो इस वीडियो में आपको दिख जाएगा। इसलिए मैं बोलता हूँ कि आप पूरा वीडियो को देखोगे तो ही आपको प्रॉब्लम के बारे में पता चलेगा। अगर वीडियो थोड़ा सा देख के चला जाओगे और इस तरह का प्रॉब्लम फिर आपके पास आएगा तो आप ढूंढते रहोगे कि क्या चीज़ का फॉल्ट है। ठीक है, तो देखिए मैं इसका जो डिफरेंशियल है उसको आधा खोल लिया, एक साइड से गियर बॉक्स को निकाल लिया। अब इस साइड का देखिए एक बार ड्राम को घुमा के देखता हूँ तो उसी तरह का प्रॉब्लम है। देखिए ड्राम घूम रहा है लेकिन अटक अटक के, और अंदर से थोड़ा बहुत आवाज़ भी आ रहा है। देख सकते हो आप किस तरह से अटक जा रहा है ड्राम। और इधर का देखिए एक्सेल भी घिस गया है, इसमें तो पता चल रहा है कि ये पिनियम के अंदर कुछ गड़बड़ी है। और इस साइड का जो एक्सेल है वो बिल्कुल सही है। तो हमको उस साइड का एक्सेल को भी बदलना है और सबसे पहले हम गियर बॉक्स को खोल के देखेंगे कि क्या चीज़ का फॉल्ट है उसके अंदर। तो चलिए गियर बॉक्स को खोल लेते हैं। तो देखिए हम गियर बॉक्स को खोल लिए। गियर बॉक्स में ऐसे बाहर से तो कुछ फॉल्ट नहीं दिख रहा है, लेकिन यहाँ पे देखिए इसका जो पिनियम है, इसका जो अंदर दांता है वो बहुत लूज़ है, तो इसका अंदर ही कुछ फॉल्ट है। और एक तरफ का दांता भी देखिए घिस गया है और इतना बब्बल है ये अंदर, बहुत लूज़ है। तो इसी के चक्कर में हो सकता है कि इस तरह का प्रॉब्लम आ रहा था। बाकी देखिए इसका डबल गियर बिल्कुल सही दिख रहा है और वाशर भी यहाँ पे है। उसके बाद इसका बेयरिंग भी छोटा वाला सही दिख रहा है। और यहाँ पे 6006 वाला बेयरिंग देख लेता हूँ, सबको खोल के देखना पड़ेगा एक एक करके और इसको अच्छे से वॉश भी करना होगा। तो चलिए इसका जो जितना भी बेयरिंग है एक एक करके निकाल के देख लेता हूँ। तो यहाँ पे देखिए इसको घुमा रहा तो अंदर से थोड़ा टाइट भी लग रहा है और बाकी बहुत प्ले हो रहा है। इसका जो पिनियम है वो बहुत प्ले हो रहा है। अंदर इसका जो दांता है स्टार पिनियम वगैरह का वो सब घिस गया है इसके वजह से ही, और बाकी अंदर तो कुछ फॉल्ट हुआ ही है। इसके वजह से
हम इसको चेंज कर देंगे, इसको और नहीं लगाएंगे, क्योंकि प्रीमियम के अंदर बहुत सारा चीज़ रहता है, वो सब अगर थोड़ा सा भी ख़राब हो जाता है तो इस तरह का प्रॉब्लम आने लगता है। तो यहाँ पे देखिए एक चीज़, यहाँ पे जो 6006 वाला बियरिंग लगा हुआ है उसके नीचे और एक 6004 वाला बियरिंग लगा हुआ रहता है, लेकिन इसमें नहीं है। देखिए दोनों साइड पे ही इसमें 6004 वाला बियरिंग नहीं है, सिर्फ 6006 वाला बियरिंग लगा हुआ है। इसके वजह से भी हो सकता है कि आपका जो एक्सेल है वो ज़्यादा लोड 6006 पे दे रहा है और प्रीमियम के ऊपर पड़ने की वजह से इस तरह का प्रॉब्लम भी हो रहा हो सकता है। तो हम इसमें 6004 वाला जो बियरिंग है उसको लगा के देंगे। बाकी देखिए अभी थोड़ा शाम होने वाला है, इसलिए थोड़ा वीडियो में आप लोगों को दिक्कत हो सकता है देखने में। आप क्वालिटी को थोड़ा अच्छा करके देख सकते हो, तो क्वालिटी को थोड़ा बढ़ा लीजिए देखने के लिए, क्योंकि अभी शाम होने ही वाला है। ये गाड़ी थोड़ा लेट ही आया है, मैं सोचा था कि इसको सुबह करेंगे, लेकिन गाड़ी वाला बताया कि इसको कर देना है, इसलिए मैं करके दे रहा हूँ। और कैमरे की भी क्वालिटी को बढ़ा के मैं वीडियो बना रहा हूँ, इसके वजह से थोड़ा अभी साफ दिखाई दे रहा है। बाकी अभी भी थोड़ा बहुत शाम होने वाला है अभी। आप जो लोग वीडियो देख रहे हो क्वालिटी को थोड़ा बढ़ा लीजिए आप लोग, ताकि वीडियो थोड़ा अच्छा दिखे। यहाँ पे देखिए मैं वॉश कर रहा हूँ, ये स्प्रे गन है जिसमें कलर वगैरह करता है, और मैं इसी से मोटर को जो वॉश है वो भी करता हूँ। अगर मोटर के अंदर ऑयल पानी जाता है तो इसी से वॉश कर लेता हूँ मैं, जल्दी वॉश भी हो जाता है और अच्छे तरह से वॉश होता है इसमें। तो आपके पास भी इस तरह का एक गन होना चाहिए अगर ई रिक्शा का काम करते हो आप तो, क्योंकि वॉश में भी अच्छा होगा और इस तरह का सफाई में भी ये अच्छा हो जाता है। और हमारा ये भाई साहब ने सुपर थैंक्स भेजे हैं, उनको दिल से शुक्रिया। हमारी वीडियो उनको देख के अच्छा लगा, इसके वजह से उन्होंने सुपर थैंक्स भेजे हैं, तो शुक्रिया। तो देखिए यहाँ पे जो रिस्पॉन्ड आटा है वो ज़्यादा लगा हुआ था, इसके वजह से यहाँ पे थोड़ा उठाने में दिक्कत आ रहा था। बाकी इस गन से आराम से साफ़ हो गया ये। तो देखिए कितना अच्छे से सफाई भी हुआ यहाँ पे। अब इसमें देखिए 6004 वाला जो बियरिंग मैं बता रहा था अभी उसको लगा रहा हूँ, क्योंकि इस गियर बॉक्स के अंदर 6004 वाला बियरिंग लगा हुआ है ही नहीं था। इस यहाँ पे हम लगा रहे। ये बियरिंग अगर नहीं लगा हुआ रहेगा तो दिक्कत नहीं आता है, लेकिन लगाने से फ़ायदा ये होता है आपका जो एक्सेल है वो पकड़ के रखता है ये बियरिंग, और जल्दी आपका प्रीमियम ख़राब नहीं होता है। और ये बियरिंग ना होने की वजह से भी ऑयल सील जल्दी आपका कट सकता है, क्योंकि कभी कभी देखना है कि एक्सेल प्ले होता रहता है और उसके वजह से आपका जो ऑयल सील है वो जल्दी ख़राब हो जाता है। तो वहाँ पे तो देखिए हम लगा लिए। अब 6006 वाला बियरिंग को भी लगा रहे हैं इसमें। 6006 वाला जो बियरिंग है वो पुराने वाले को ही लगा रहे हैं, इसमें थोड़ा सा ग्रीसिंग करके लगा दे रहे हैं। ये अच्छा था इसलिए इसी को लगा रहे हैं। बाकी यहाँ पे जो 62 वाला बियरिंग है उसको चेंज कर देंगे, दोनों बियरिंग को चेंज कर देंगे 62 वाला। और ये सब बियरिंग को तो लगाना इजी है, आप लोगों को पता है सब, जो लोग काम करते हो आप लोग। और इसका 6004 और 6006 वाला जो बियरिंग है उसको ठोक के निकालना पड़ता है। अगर कभी जो 62 वाला बियरिंग वो नहीं निकलता है तो इसका एक पुलर आता है, ये आराम से निकल गया, इसके वजह से हम पुलर को यूज़ नहीं किए। बाकी अगर वो कभी कभी टाइट रहता है तो उसकी जगह हम पुलर यूज़ करते हैं। तो चलिए आप डबल गियर को लगा लेते हैं। इसका जो वाशर है वो ऊपर के साइड पे रहता है, वो आप लोगों को पता है। देखिए यहाँ पे वाशर लगा हुआ रहता है, ये वाशर हमेशा ऊपर के साइड पे ही रहता है। जो डबल गियर का छोटा वाला गियर है उसके ऊपर रहता है, क्योंकि अगर नीचे दे दोगे गलती से तो आपका जो डबल गियर है वो जाके पिनियम में अटैच हो जाएगा और आवाज़ आएगा। इसके वजह से ऊपर दिया हुआ रहता है ताकि पिनियम में अटैच ना हो। तो चलिए इसको हम फिटिंग कर लिए। अब इसमें हम रिस्पॉन्ड लगाएंगे ताकि लीकेज ना हो। रिस्पॉन्ड लगाने के बाद हम इसको फिटिंग करेंगे और गाड़ी पे लगा के भी आप लोगों को दिखाएंगे। तो चलिए हम रिस्पॉन्ड को लगा देते हैं। देखिए अभी थोड़ा शाम हो गया हल्का सा, इसलिए लाइट चालू है अभी। तो ये रिस्पॉन्ड जो है ये वाइट वाला है और एक हमारे पास है वो रेड वाला है, तो उसको भी लगाएंगे। एक वाइट एक रेड है तो उसी दोनों को लगा देंगे। तो इसको अच्छे से लगाना है, नहीं तो लीकेज होगा।
तो देखिए ये था वाइट वाला रिस्बॉन्ड, और इस साइड पे एक पड़ा हुआ है, देखिए वो वाला रेड है। तो चलिए अब इस साइड पे भी लगा लेना है यार। तो इस साइड पे लगाने के बाद हम क्या करेंगे, ज्वाइन करेंगे इसको। तो इस साइड पे भी लगा लेते हैं, उसके बाद हम सेटिंग कर देंगे इसको, और लगाने के बाद चला के भी दिखाएंगे आप लोगों को। तो आप लोग वीडियो देखते हो लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते, आप लोगों को गुजारिश है कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मेरे चैनल में ई रिक्शा के रिलेटेड हर तरह का वीडियो है और मैं अपलोड करता भी रहता हूँ। ई रिक्शा क्या, इलेक्ट्रिक जो भी चीज़ है, जैसे कि इलेक्ट्रिक स्कूटर, ई रिक्शा, इलेक्ट्रिक साइकिल, सबका काम एक एक करके मैं अपलोड करने वाला हूँ मेरे चैनल में। और अगर आप इस लाइन में हो तो आप लोगों को पता होगा कि आने वाले टाइम में हो सकता है कि यही सब चीज़ ज़्यादा चालू हो जाए, और पेट्रोल डीजल का जो चीज़ है वो सब आहिस्ता आहिस्ता कम हो रहा है। सब ज़्यादातर लोग इसी में ध्यान ज़्यादा दे रहा है, इसके वजह से हम इलेक्ट्रिक जो भी चीज़ है, जैसे कि इलेक्ट्रिक स्कूटर, ई रिक्शा, इलेक्ट्रिक साइकिल, यही सब पे ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं अभी। और हमारे चैनल में वही सब चीज़ अपलोड करते रहते हैं एक एक करके सब। और तकरीबन 350 से भी ज़्यादा मेरे चैनल में वीडियो दिया हुआ है ई रिक्शा के रिलेटेड। आप अगर ई रिक्शा का काम सीखना चाहते हो तो वही सब वीडियो देख के ही आप पूरा काम सीख सकते हो। और भी वीडियो आने वाला है मेरे चैनल में, तो चैनल को अगर सब्सक्राइब करके आप रखोगे तब भी वो सब वीडियो आप तुरंत देख पाओगे। और अगर सब्सक्राइब नहीं करोगे तो कब वीडियो आ जाएगा आपको उसका नोटिफिकेशन भी नहीं मिलेगा और आप देख भी नहीं पाओगे। तो चलिए इसको सेटिंग करने के बाद देखिए आप चला के भी देख रहे हैं हम। तो अभी जो पहले साउंड था जिस तरह का आप देखे थे वो वाला साउंड अभी तो फ़िलहाल नहीं लग रहा है इसमें, तो वो तो सही हो गया। इसका पिनियम और 2 बियरिंग ही चेंज करना पड़ा, और इसका जो एक्सेल था जिसका दांता घिस गया था उसको भी हम चेंज कर दिए। ये वाला पिनियम लगा हुआ था इसमें, और एक्सेल भी हम चेंज कर दिए इसका। और आप लोगों को अगर ई रिक्शा रिपेयरिंग टूल्स जैसे ई रिक्शा कंट्रोलर, टेस्टर डिवाइस, मैग्नेट पुलर, ड्रम पुलर, एक्सेल पुलर, बेयरिंग पुलर, और भी चीज़ जैसे कि आपका जितने तरह का पुलर और डिवाइस है वो चाहिए तो मुझसे कांटेक्ट करके ले सकती हो। ऊपर दिए गए नंबर पे मेरा व्हाट्सअप चलता है, उस पर आपको कांटेक्ट करना होगा, फिर हमसे कांटेक्ट करके ले सकते हो, या तो मेरे एड्रेस पे आके आप यहाँ से ले जा सकते हो। तो थैंक्स फॉर वॉच।